नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम भाविक नायक है। मैं लुपिन फार्मास्यूटिकल में एमआर की पोजीशन में जॉब करता हूँ। आज हम बताएंगे आपको प्रोडक्टिव कफ के लिए कौन सी सिरप आपको यूज़ करनी चाहिए। प्रोडक्टिव कफ मीन्स जो मुकस बलगम जो होता है वो कफ के द्वारा बाहर आता है, उसको प्रोडक्टिव कफ कहते हैं। खांसी होती है उसके साथ, इसके लिए हम LCF-LS आती है लुपिन लिमिटेड की विथ एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड लेवोसाल्बुटामोल सल्फेट एंड ग्वाइफेनिसिन सिरप। ये सैंपल है 50 ml का, पर मार्केट में 100 ml में मिल जाती है। इसकी बात यह है कि जो एम्ब्रोक्सोल है वो 30 mg है, लेवोसाल्बुटामोल 1 mg और ग्वाइफेनिसिन 50 mg है। और ये काम कैसे करता है कि ऐसे करता है कि जो एम्ब्रोक्सोल है वो म्यूकोलाइटिक है। म्यूकोलाइटिक मीन्स जो आपके बलगम को ब्रेक करता है और पतला करता है। और जो ग्वाइफेनिसिन है वो एक्सपेक्टोरेंट है। एक्सपेक्टोरेंट ऐसा है जो बलगम जो एम्ब्रोक्सोल जो पार्ट में डिवाइड करता है बलगम को, उसको वो स्मूथ और पतला बनाता है। और पतला बनाता है जिसके कारण जब आप खांसी करते हो तो उसके कारण वो बाहर निकल जाता है आसानी से। और जो ये लेवोसाल्बुटामोल है वो ब्रोंकोडायलेटर है। ब्रोंकोडायलेटर यानी जो आप सांस लेते हो उस वो जो वे होता है, जो आने जाने का जो पैसेज, उसको पैसेज वे बोलते हैं, उसको स्मूथ करता है को आप अच्छी तरीके से सांस ले सके और अच्छी तरीके से सांस बाहर निकाल सके। तो उसके लिए मैं आपको LCF-LS रिकमेंडेड करूँगा। इसका डोज है वो 6 to 11 ईयर को बच्चे में BID है, यानी 2 बार लेना है, सुबह और रात और सुबह शाम। और जो 12 बरस के ऊपर जो लोग आते हैं, जो एडल्ट होते हैं, उनको भी BID है, पर वो 10 ml लेना है। जो बच्चे लोग हैं वो 6 to 11 ईयर्स के बीच में, उसको 5 ml BID लेना है 2 बार। और जो 12 बरस से ऊपर है उसको 10 ml BID लेना है। ओके, तो ये कलर में भी आपको दिखाया गया है, ये देखो, रेड, येलो और ग्रीन। तो आपको अच्छी तरीके से पता लेना जब चल जाएगा। मैं आपको ये रिकमेंडेड करूँगा क्योंकि एक्सीलेंट रिजल्ट है। LCF-LS मार्केट में उसकी प्राइस है तकरीबन 100 रुपये के आसपास आपको मिल जाएगी। और इसके बाद है हम किड के लिए इस्तेमाल करना चाहेंगे, जो बच्चों के लिए स्पेशल आता है LCF किड। उसमें एम्ब्रोक्सोल तो आता है, आपको पता है एम्ब्रोक्सोल क्या काम करता है। वो टर्बुटालिन है। टर्बुटालिन भी ब्रोंकोडायलेटर है, जो आपके सांस आने जाने की जो क्षमता है वो उसको आपको स्मूथनेस प्रोवाइड करेगा, तो आप सांस अच्छी तरह से ले सकेंगे। ग्वाइफेनिसिन और ये जो एम्ब्रोक्सोल है, एम्ब्रोक्सोल का जो मतलब है वो बहुत अच्छे तरीके से है। मैं आपको दिखा देता हूँ एम्ब्रोक्सोल क्या काम करता है। एम्ब्रोक्सोल वो पिपरमिंट, नीलगिरी, वो सभी में से बनता है ये एम्ब्रोक्सोल। और ये मेंथोल है, वो मेंथल, पिपरमिंट और नीलगिरी में से बनता है। तो इसके लिए मैं आपको रेकमेंड करना चाहूँगा LCF किड। वो ऑरेंज फ्लेवर में है, वो बच्चों के लिए है 50 ml में। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो खूब पसंद आएगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू।